ये क्या बना दिया आपने आज आज? बनाई है टमाटर मोरिंगा की चटनी। अरे वाह, प्रॉपर साउथ इंडियन। राइस से खाई जाती है। इसे बना के हम अचार के जैसे बना के खा सकते हैं। मम्मी इसे कितने दिनों तक स्टोर कर सकते हैं? इसे एक अचार जैसे ही हो जाता है, बस स्टोर रहेगा, 1-2 महीना भी रहेगा। अच्छा अच्छा। और ये क्या है ये मम्मी? बनाया आज राइस की पापड़, चने की दाल डाल के। इसके साथ जब राइस खाते हैं तो पापड़ भी बहुत अच्छे लगते हैं। वाह, ये आपने सब घर पे बनाया ये है? सब घर पे बनाया। माय गॉड, अच्छा लग रहा है देखने में तो मम्मी। आज तो डिनर में यही खाते हो आज? आज यही खाएंगे राइस के राइस। साथ। ठीक है। चटनी देखो कितनी अच्छी बनी है। हाँ, अच्छी लग रही है मम्मी।